जैन जी, मैं आपसे कहूंगा कि स्किल डेवलपमेंट मिनिस्ट्री में एक नया चैप्टर जोड़िए। वो चैप्टर हो स्किल डेवलपमेंट फॉर ऑपोजिशन पार्टीज। ऑपोजिशन पार्टीज को कैसे ऑपोजिशन करना है ये सीखना हो तो हमसे सीखो, हमसे। मैं जयराम जी को मैंने गिनाया कि मैं 40 इयर्स ऑपोजिशन में रहा हूं, 40 इयर्स। मेरे से सीखो। ऑपोजिशन का सबसे पहला काम होता है कि ऑपोजिशन अपनी क्रेडिबिलिटी बनाए। आप क्रेडिबिलिटी नहीं बना पा रहे हो 11 साल में।